आज हम लोग बात करेंगे 3 गैस्ट्रिक कंडीशंस में जिसमें फिजियोथेरेपी का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सबसे पहला है सुप्रागैस्ट्रिक ब्लेंचिंग, दूसरी है रूमिनेशन सिंड्रोम, लास्ट है रिफ्रैक्टरी रिफ्लेक्स। आज मैं आपको दिखाऊंगा एक एक्सरसाइज, बेसिक एक्सरसाइज जिससे ये चीजें प्रिवेंट की जा सकती हैं। हम इसको बोलते हैं डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग, मतलब पेट से सांस लेना। क्या करना है, आपको अपना डोमिनेंट हैंड अपने पेट पे रखना है, थोड़ा चेयर में आगे की तरफ आ जाना है, नॉन डोमिनेंट हैंड आपको चेस्ट की तरफ रखना है, कुछ ऐसे, और फिर धीरे से पेट में सांस लेनी है। 4 सेकंड होल्ड करेंगे, 4 सेकंड रिलैक्स करेंगे। ऐसे 2 बार करने के बाद 8 सेकंड होल्ड करेंगे और 8 सेकंड रिलैक्स करेंगे। ये एक्सरसाइज आप 3 से 4 बार कर सकते हैं और दिन में ये 3 बार करनी है। हम लोग ट्राई करते हैं पेशेंट्स को हमारे सामने करवाने का, जैसे कि उनकी टेक्निक सेट हो जाए।